अगर आप चाहते हो कि बाइक में प्रॉब्लम्स कम आए तो हर वीक प्रेशर वॉश करना बंद कर दो, क्योंकि मॉडर्न बाइक्स बहुत सेंसिटिव होते हैं, उसमें बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और बहुत सारे सेंसर्स होते हैं, जैसे एबीएस सेंसर, व्हील स्पीड सेंसर, ऑक्सीजन सेंसर और बहुत सारे सेंसर्स, और वायरिंग भी बहुत सारे होते हैं। ऑल्दो आप बाइक को रेन में राइड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बट जैसे ही आप हाई प्रेशर यूज़ करते हो बाइक पे, स्विच गियर पे या हेडलाइट्स या फिर कंसोल पे, तो उस हाई प्रेशर को ये चीज़ें झेल नहीं सकते। तो करेक्ट मेथड यही है कि आप हाई प्रेशर यूज़ मत करो। नॉर्मल पाइप से आप बाइक को वॉश कर सकते हो, शैम्पू और एक क्लॉथ ले लो, फिर बाइक को वॉश करो, और स्विच गियर या स्पीडोमीटर कंसोल या फिर हेडलाइट या इंडिकेटर्स पे ज़्यादा प्रेशर मत दो। एक इंपॉर्टेंट चीज़, बाइक को वॉश करने के बाद आप ड्राई होने दो, फिर चेन को ल्यूब करो, और ध्यान रखना वो लुब्रिकेशन ब्रेक डिस्क पे ना आए, फिर आपका ब्रेकिंग डिस्टेंस बहुत इंक्रीज हो जाएगा। और प्रेशर वॉश देखने में बहुत कूल लग सकते हैं, बट इसके वजह से बाइक के सेंसर या वायरिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी आ सकते हैं।